हेलो एवरीवन। जैसा कि आप लोग जान रहे हो कि कफ की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। छोटे बच्चों में, बूढ़े में, सब में बहुत ज़्यादा ये समस्या बढ़ती जा रही है कफ की। तो कफ को हम कम करने के लिए हम नेबुलाइज करते हैं, जो कि नेबुलाइजेशन का यूज़ करते हैं। कफ एक ऐसी समस्या होती जा रही है जो हमारे फेफड़े से संक्रमित रहती है। कफ की कंडीशन में हमारा फेफड़ा संक्रमित होता जा रहा है। उसमें संक्रमण के कारण कंजक्शन होता जा रहा है और उस दशा में नेबुलाइजर का यूज़ हम लोग करते हैं। हम लोग नेबुलाइजेशन का यूज़ करते हैं जब हमारे गले में कफ जम जाता है, फेफड़ों में हमारे कफ जम जाता है, तो हम लोग नेबुलाइजेशन का यूज़ करते हैं। और हम लोग उसमें 2 तरह की दवाइयाँ ऐड करते हैं। एक तो हो गया आस्थालिन और दूसरा होगा ड्यूलिन। इन दवाइयों का कॉम्बिनेशन पेशेंट को डीप ब्रीथिंग, गहरी सांस लेने में हम लोग उपयोग करवाते हैं। पेशेंट को कंजक्शन को रिलीफ पहुंचता है और ये दवा फेफड़े के लास्ट टिश्यू तक पहुंचती है और कंजक्शन को रिमूव करता है। सो नेबुलाइजेशन इज अ गुड प्रोसेस ड्यूरिंग द कफ एंड कंजक्शन. Please use it. Thank you so much.